वेडनेसडे और फ्राइडे को होते हैं। तो क्या प्रॉब्लम है? वो डॉक्टर साहब हैं? भाई साहब किधर है? खांसी और बुखार था, सोचा चेक करवा लूं। मिस्टर रोजा, बेड नंबर 22 का ड्रिप चेंज करो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर तुरंत नजदीकी हेल्थ क्लिनिक या केंद्र जाएं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें।